नमस्कार। मैं हूं मोहित रायगोयल और आप देख रहे हैं मोटिव इलेक्ट्रिक लिमिटेड का यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं कि मोटिव के समर्सिबल पंप पैनल को कैसे ठीक करते हैं। ये वीडियो है MDP-30 के मोटिव समर्सिबल पैनल की। अगर ऐसी कोई दिक्कत आ रही है कि आप अगर ऑन कर रहे हैं पैनल को लेकिन वो होल्ड नहीं हो रहा है, रुक नहीं रहा है या लगातार काम नहीं कर रहा है, तो उसके लिए हमें देखने होंगे 8 पॉइंट्स। 8 पॉइंट्स की वजह से हो सकता है इनमें से कोई भी एक पॉइंट हो जिसकी वजह से पैनल होल्ड नहीं हो रहा हो। तो पहला पॉइंट है लूज कनेक्शन। लूज कनेक्शन मतलब कोई भी आपके यहाँ पर या यहाँ पर कोई भी लूज कनेक्शन होगा तो पैनल ऑन ही नहीं होगा। तो आपको सबसे पहले चेक करना है कि आपके कनेक्शन हमेशा टाइट रहें, हमेशा लग्स में रहें और कनेक्शन प्रॉपर आए। नंबर 2, अगर आपका ये रस्टी यानी कि यहाँ पे जंग लग गया है तो भी आपको अंदर कनेक्शन नहीं पहुंचेगा, लूज कनेक्शन के बराबर की बात है, तो पैनल नहीं चलेगा। नंबर 3, हो सकता है कि आपके जो ये स्विचेस हैं इसके अंदर कुछ मिट्टी वगैरह फंस गई हो। तो बहुत आसान है इसको खोलना। इसको खोलें, यहां से खोलें, इसके कनेक्शन खोलें। याद रखिए कनेक्शन खोलने से पहले हमेशा पीछे से MCB या जो भी आपके वायर है वो बंद करें, ग्लव्स पहने और शूज पहने और हमेशा सावधानी से काम करें क्योंकि इसके अंदर खतरनाक वोल्टेज होती है। तो ये कभी ना भूलें, सावधानी सर्वोप्रिय है। तो ये स्विच को खोल सकते हैं और इसको आप बहुत आसानी से खोल के, इसमें कोई मिट्टी वगैरह फंस गई है तो आप उसको निकाल के वापस को असेंबल कर लें और आपका ये चालू हो जाएगा। हो सकता है कि आपके यहाँ कोई सर्ज वोल्टेज आई हो या हाई वोल्टेज आई हो जिसकी वजह से इस कॉन्टैक्टर की कॉइल खराब हो गई हो। तो कॉन्टैक्टर की कॉइल और कॉन्टैक्टर की किट का चेंज करने का वीडियो देखें अब। ये है हमारा 24 एम्पीयर का कॉन्टैक्टर। आइए इसमें देखते हैं सबसे पहले हम किट का प्रोसीजर क्या है। तो सबसे पहले हमें पत्ती को उठाना है एंड हल्का सा टेढ़ा करते हुए इसको रिमूव कर लेना है बाहर की तरफ। एक पत्ती और एक ये दोनों हमारे यहाँ से निकल जाता है। जैसे ही आपको पत्ती विजिबल यानी कि दिखाई देने लगे, इसको ऊपर उठाइए और इस पत्ती को निकाल लीजिए कुछ इस तरीके से। सभी पत्तियों को इस तरह से हमें निकाल लेना है। अब हमारे पास जो कि हमारा किट है, हम इसको चेंज करेंगे और इसमें देखेंगे हमारे पास क्या स्पेयर पार्ट्स मिलते हैं। 4 बेस पत्ती यानी कि जो कॉन्टैक्टर पे नीचे की तरफ काम करेंगी, 2 आई पत्ती जो कि हमारे फाइबर पत्ती में अटैच होंगी, 2 स्प्रिंग्स और हमारे को दी गई है 2 मक्खियाँ, 2 एक्स्ट्रा मक्खियाँ दी गई है और 4 स्क्रूज। चलिए हम इसमें एडजस्ट करते हैं। हमेशा याद रखें कॉन्टैक्ट पॉइंट को पॉइंट टू पॉइंट मैच करना है, यानी कि अगर आपकी पत्ती इस तरीके से लगी है तो ये इसके ऊपर ऐसे कनेक्ट होगी। तो दोबारा से देखिए, ये पत्ती कुछ ऐसे किया और उसको हमने उल्टा कर दिया इस तरीके से।
ये हमारा कॉन्टैक्टर पॉइंट की किट चेंज हो गई है। अब हम इसे चालू करके देखते हैं। इंडिकेशन के लिए लाइट जो कि हमारे पावर को विजिबल करता है, यानी कि हमारी लाइट आ चुकी है, यानी कि करंट आ रहा है। अब हम सबसे पहले ग्रीन बटन दबाएंगे और देखेंगे हमारे कॉन्टैक्टर वर्किंग कर रहा है और ये कॉन्टैक्टर किट हमारी काम कर रही है। अब आपने जैसे देखा किट कैसे चेंज होती है। अब देखते हैं हम कॉन्टैक्टर ऑयल कॉइल कैसे चेंज होती है। कॉइल पे एक वायर लगी हुई है नीचे की तरफ, आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर ये वाला जो हमारा स्क्रू लगा हुआ है, इसको हम यहाँ से लूज करेंगे और इसको हम यहाँ से रिले को बाहर निकाल लेंगे। ये हो गई रिले हमारी बाहर। ये नट अलग करने के बाद हमारे को दिखेगा यहाँ पे एक है थिम्बल के साथ वायर और दूसरी है हमारी सॉलिड वायर। इसको हम अलग कर लेंगे। सबसे पहले एक नट खोलेंगे, उसके बाद दूसरा, इस टाइम हमें कॉइल चेंज करने के लिए सबसे पहले दिखाई देती है हमारी एक और एक टेंशन पत्ती और कॉइल। सबसे पहले हम इस प्रकार से कॉइल को पकड़ेंगे और ऊपर की तरफ उठा लेंगे। ये हुआ हमारा कॉइल का प्रोसीजर। कॉइल को चेंज करने के लिए हमें सिर्फ कॉइल को ऊपर से ऐसे निकालना है और इसका याद रखना है हमें किस तरफ हमने कॉइल का पोर्शन रखा है। वो बाहर जो है वो हमारा कॉइल का ऊपर की तरफ है। सबसे पहले कॉइल को निकालेंगे साइड में और ये दूसरी कॉइल हमने ले ली है, इसी को इसी पोर्शन में हम वापस लगा देंगे। कॉइल को अटैच करने का प्रोसीजर बहुत ही आसान है। सबसे पहले ये जो कॉइल में आप बाहर देख पा रहे हैं, इसे हमें स्प्रिंग में बैठाना है। सबसे पहले एक पिन को एक स्प्रिंग में डालेंगे और इसको कुछ इस तरीके से रखेंगे और दूसरे पिन को इसमें ऐसे अटैच करेंगे। कुछ इस प्रकार से। और हमें अब स्क्रू को टाइट कर देंगे। अच्छी तरीके से टाइट करने के बाद हमारा कॉन्टैक्टर की कॉइल चेंज हो चुकी है। अगर इसी स्थान पे अगर हमें इसे पूरा कॉन्टैक्टर चेंज करना है तो हमें सिर्फ रिप्लेस करना है, इसकी जगह दूसरा कॉन्टैक्टर लगा देना है। अब देखते हैं। सबसे पहले अब ये देख पा रहे हैं जैसे आप, हमारा जो पैनल का बॉक्स में जो होल्स हैं
और कॉन्टैक्टर के होल जो है वो मैच हो चुके हैं। सिर्फ एक स्क्रू की मदद से हम इसको पहले होल्ड करेंगे। जैसे जैसे हमने कनेक्शन खोले हैं उसी दिशा में हम इसको वापस लगाते हुए चलेंगे। जो रन कैपेसिटर की वायर है जो कि एक 300 mm की वायर के साथ जुड़ी हुई है, उसको थिम्बल लगा हुआ है राउंड, इसको लगाएंगे हम यहाँ पर यानी कि फेस पर। स्क्रू की मदद लेंगे और यहाँ पे इसके साथ अटैच कर देंगे हम। हल्का सा नट टाइट करने के बाद रिले को अपनी पोजीशन में बैठाना होगा और अब इसको हम पूरी अच्छी तरीके से टाइट कर देंगे। अब लगाएंगे हम हमारी कोयलों की वायर, जो कि कोयलों की वायर हमारी आप देख पा रहे हैं नीचे की तरफ है। सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें फेस की वायर जोड़नी है जो कि एक रिले से अटैच होती हुई आई है। इस वायर को हम जो यहाँ से अटैच है रिले से, इसको यहाँ पे ज्वाइंट करेंगे हमारी कोयल पर। अब करेंगे हम न्यूट्रल की वायर, जो कि कुछ इस प्रकार से दिखाई देती है हमें। एक तरफ राइट फिंगर और एक तरफ है हमारा फार का थिम्बल। सबसे पहले हम कोयल में अटैच करेंगे नीचे की तरफ फार के थिम्बल को। ये है हमारे एम्पेयर की वायर, जो कि हमें कॉन्टैक्टर के फेस पे वापस लगा देनी है। इस तरीके से हमारा कॉन्टैक्टर यहाँ पे असेंबल हो जाता है। आपने देखा कॉन्टैक्टर और कॉइल को कैसे बदलते हैं। अब चलिए इसको हम स्टार्ट करके देखते हैं कि हमारा पैनल वर्किंग कर रहा है या नहीं। ये हो गए हमारे फेज न्यूट्रल कनेक्ट। अब हम सप्लाई देंगे स्टार्टर के अंदर। स्टार्टर में हमारी लाइट आ चुकी है, हमारा इंडिकेटर इंडिकेट कर रहा है कि इसमें पावर आ चुकी है। अब देख पा रहे हैं जैसे कि हमारे यहाँ पे वोल्टेज आ रही है 237 यानी कि 237 वोल्टेज है। तो ये थे कुछ पॉइंट जो कि अगर आपका पैनल अगर होल्ड नहीं हो रहा है तो उसके लिए आपको ये सारे पॉइंट्स को ध्यान रखना है। जरूरी नहीं है कि सारे पॉइंट्स आपके पैनल में ही खराब होंगे, कोई इसमें से एक पॉइंट हो सकता है कोई ना भी हो। इन पॉइंट्स को लाइन वाइज देखें और देखने के बाद इनको आप या तो खुद ठीक करें या फिर किसी पास के इलेक्ट्रिशियन को बुलाएं। और फिर भी अगर ठीक ना हो तो आप हमारे नीचे दिए गए नंबर, टोल फ्री नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं और तकनीकी सहायता पा सकते हैं। हमारी कंपनी मोटिव इलेक्ट्रिक लिमिटेड बहुत सारे तमाम प्रोडक्ट्स बनाती है, सिंगल फेस पैनल, 3 फेस पैनल, ऑयल स्टार्टर, डिजिटल मीटर, ऑटो स्विचेस और कैपेसिटर केवीआर। इन्हीं किसी प्रोडक्ट के लिए आपको कोई भी सहायता चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं या हमें कॉल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। थैंक यू।